हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे स्टिक प्रमोद ओनली में। तो फ्रेंड्स, मैं हूं प्रमोद कुमार और आपका स्वागत करता हूं हमारे इस यूट्यूब चैनल टिक प्रमोद ओनली में। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपने थंबनेल में देखा कि लड़कियां इस फोन का दीवानी है, तो फ्रेंड्स वैसा इस वीडियो में हम बताने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, उसके कुछ खास फीचर बताने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम उस फोन का रिव्यू करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले एक चीज बता दूं कि अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज जाके एक बार सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन में क्लिक करें ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो फ्रेंड्स, अगर आपने इंस्टाग्राम में फॉलो नहीं किया तो प्लीज जाके एक बार फॉलो कर लें, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। तो फ्रेंड्स, अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज एक लाइक कर दे। तो फ्रेंड्स, चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बताने वाले हैं उस फोन का जो लड़कियां दीवानी है। तो फ्रेंड्स, आखिर तक देखते रहिएगा। तो फ्रेंड्स, चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बताने वाले, तो फ्रेंड्स उस फोन का सबसे पहले नाम जान लेते हैं। तो फ्रेंड्स, उस फोन का नाम है OnePlus 6। इसी फोन का हम फीचर बताने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, बने रहिएगा इस वीडियो में। अब तक का यह बेस्ट फोन रहा। तो फ्रेंड्स, इस फोन का स्पीड का बात करो तो स्पीड में आईफोन X को भी पीछे छोड़ चुका है। तो फ्रेंड्स, फोन इतना फास्ट है तो फ्रेंड्स समझ सकते हो कि आईफोन X को भी पीछे छोड़ चुका है, इतना फास्ट है उस फोन में। तो फ्रेंड्स, जो कि है OnePlus 6। तो फ्रेंड्स, स्नैपड्रैगन जो 845 दुनिया का सबसे ताकतवर प्रोसेसर जो 850 स्नैपड्रैगन 850 इसमें यूज किया गया है तो फोन में। तो फ्रेंड्स, काफी बेस्ट है। तो इसके अलावा यार फ्रेंड्स, काफी आकर्षक दिखता है। अगर हम OnePlus 6 की बात करूँ तो फ्रेंड्स, काफी का डिस्प्ले बात करूँ तो 6.4 यानी कि 4K HD डिस्प्ले, और कैमरे का बात करूँ तो फ्रेंड्स 16+20 मेगापिक्सल कैमरा का साथ डुअल कैमरा मिलता है पीछे साइड में। तो फ्रेंड्स, डबल प्राइम कैमरा का यूज किया गया है। तो फ्रेंड्स, और फ्रंट कैमरा की बात करूँ तो फ्रेंड्स 16 मेगापिक्सल कैमरा का साथ मिलता है। तो फ्रेंड्स, इस फोन के अंदर अगर हम फिंगरप्रिंट का बात करूँ तो फ्रेंड्स आपको डिस्प्ले में ही मिल जाता है। तो फ्रेंड्स, इस फोन के चार्जर की बात करूँ तो काफी फास्ट चार्जर मिलता है, C टाइप का केबल डाटा मिलता है। तो फ्रेंड्स, अगर इस फोन के अंदर बैटरी की बात करूँ तो फ्रेंड्स 3700 mAh का बैटरी मिल जाता है। तो फ्रेंड्स, OnePlus 6 यानी कि फोन के तो फ्रेंड्स, इस फोन के अंदर रैम की बात करें तो फ्रेंड्स आपको 6 GB रैम मिलता है, और प्लस में आपको इंटरनल की बात करें तो फ्रेंड्स इंटरनल स्टोरेज 128 GB के साथ। तो फ्रेंड्स, इसका प्राइस पड़ने वाला है आपको 36,999 रुपया। तो फ्रेंड्स, अगर आप 8 GB रैम वाला लेना पसंद करते हो तो फ्रेंड्स 8 GB रैम प्लस 256 GB इंटरनल स्टोरेज के साथ आपको इसका कीमत पड़ जाएगा फ्रेंड्स आपको 45,999 रुपया। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा सब फ्रेंड्स कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज एक लाइक कर दे। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना, फिर मिलते हैं अगले किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।